दोस्तों तो कैसे हैं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों तो आया हूँ मैं अपने कज़न के घर आपके लिए। और आप पूछे किस लिए, उसने इतने प्यारे प्यारे पेट्स तो बर्ड्स रखे हैं, मैं आपको वो दिखाऊंगा और आपको बहुत अच्छे लगेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। ये रखे हुए हैं जी दोस्तों, उसमें को काटे नहीं फिशर। फर्स्ट ये है जी, सेकंड ये है जी, थर्ड पे ये देखें जी दोस्तों, ये सबसे प्यारे हैं, बहुत ये भी हुई इसने ये पेड़ लगा रहे। तो सबसे खूबसूरत यहाँ पे जो चीज़ है नेट पर वो ये है छोटी फाक का। इसका मैं नीचे पे रहा है, ये देखें तो बहुत खूबसूरत है मस्त। तो सबसे एंड पे आती है जी ये फ्रेंचीज, ज़ेब्रा फ्रेंचीज। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी तो लाइक सब्सक्राइब लाजमी कीजिए। मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह अगली वीडियो में अगले चैनल को। ये कह रही है ज़्यादा आपने सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और हमारी वीडियो देखनी है, छोड़नी है। मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह अगली वीडियो और शेयर भी करना है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह।